सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें रेगुलर अपडेट्स के लिए। नमस्कार, मैं सोनाली आपका स्वागत करती हूँ मेरे अपने चैनल पे फिटनेस एंड मदरहुड। आज हम बात करेंगे कफ एंड कोल्ड के बारे में। कफ एंड कोल्ड जनरली छोटे बच्चों के लिए बहुत बड़ी समस्या है, तो हम इस समस्या के बारे में बात करेंगे और इसका समाधान भी देंगे। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को इस तरह के वीडियोस के लिए। आज हम बात करेंगे बच्चों को कफ एंड कोल्ड क्यों होता है, उसके रीजंस क्या है। बच्चे यानी 15 दिन से जो स्टार्ट होते हैं बच्चे 15 दिन से 1 साल तक के बच्चों को कफ एंड कोल्ड क्यों होता है हम उसके बारे में बात करेंगे। तो उसके टोटल 8 रीजंस हैं जो मैंने नोटिस किए मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से, वो मैं अब आपके साथ शेयर कर रही हूँ। रीजन नंबर 1, हम जब बच्चों को नहलाते हैं तो नहलाते समय हम ज्यादा देर अगर बच्चों को पानी में रखते हैं तभी भी बच्चों को सर्दी पकड़ने का बहुत चांस होता है। आप बच्चों को फटाफट नहलाइए, मतलब जितना भी हो सकता है तुरंत नहलाइए। सर के ऊपर से जो आपको पानी देना होता है, क्योंकि हम बच्चों को सर में तेल का मालिश करते हैं, तो ऑब्वियसली हमें सर से पानी देना होता है बच्चों को। तो हेड बाथ और बॉडी बाथ आप फटाफट जितने हो सके उतना फटाफट कीजिए। मीन्स ज्यादा ज्यादा देर तक आप अगर बच्चों को पानी में रखते हैं तो इस वजह से भी फर्स्ट रीजन ये है कि बच्चों को सर्दी लगने का बहुत चांस होता है। रीजन नंबर 2, जब हम बच्चों को नहलाकर बाहर लाते हैं, ठीक है, तब हम बच्चों को तुरंत ही टॉवेल से सुखाना होता है, बदन साफ करना होता है, या फिर जो सर में हम पानी लगाते हैं या सर में जो हेड बाथ हम देते हैं, तो हमें बच्चों का जो सर है वो बहुत जल्दी सुखाना चाहिए। अगर हम ऐसा नहीं करते हैं, हम बच्चों को जल्दी नहीं सुखाते हैं, बॉडी तो ठीक है फिर भी, बट अगर सर हम तुरंत नहीं सुखाते हैं तो उससे भी बच्चों को बहुत जल्दी सर्दी हो जाती है। देखिए कैसा होता है कि 4 मंथ्स तक बच्चों के बाल ज्यादा बड़े नहीं होते, बच्चों के बाल हार्डली अपने फिंगर जितने, मतलब इतने इतने तक होते हैं। तो जैसे थोड़े बच्चे बड़े हो जाते हैं, 6 महीने 8 महीने साल भर के जब बच्चे होते हैं, तो बच्चों के बाल काफी लंबे हो जाते हैं, मतलब हमारे पाम जितना है उतना बच्चों का बाल हो जाता है। तो ये बाल जो है वो जल्दी सूखते नहीं है, हमें इसको काफी देर तक ड्राई टॉवल से अच्छे से साफ करना पड़ता है तभी वो सूखते हैं। तो ये प्रोसेस आपको अवॉइड नहीं करनी है, ये आपको थोड़ा टाइम लेकर बच्चों के बाल सुखाने ही पड़ते हैं, सुखाने ही चाहिए इनफैक्ट, तभी आपको बच्चों को कफ एंड कोल्ड का इशू नहीं होगा। सो ये रीजन नंबर 2 था। रीजन नंबर 3, रीजन नंबर 3 में आपको जब बेबी नहाने के बाद जैसे आप बाहर लेके आते हैं बेबी को, बॉडी सुखाते हैं, बेबी का सर सुखाते हैं, उसके बाद आपको तुरंत, मीन्स सुखाने के बाद तुरंत आपको बेबी को फीड नहीं करवाना चाहिए। एटलीस्ट आपको 15 to 20 मिनट्स के गैप के बाद फीड करना चाहिए। इसकी वजह से भी काफी बार छोटे छोटे जो बच्चे होते हैं, लाइक 4 मंथ्स 5 मंथ्स 6 मंथ्स तक, ये बेबी को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है। आफ्टर 6 मंथ्स अगर आप तुरंत फीड कराते भी है बेबी को तब इतना इशू नहीं आता है, बट बिफोर 6 मंथ्स तक अगर आप नहाने के बाद तुरंत फीड कराते हैं तो हल्का हल्का बेबी को सर्दी जैसा कफ जैसा होता है। सो दिस वाज रीजन नंबर 3। रीजन नंबर 4, आपको बेबी को नहलाने के बाद तुरंत एसी में नहीं ले जाना है। आपको एटलीस्ट 20 मिनट से आधे घंटे तक बेबी को नॉर्मल टेम्परेचर पे रखना चाहिए। उसके बाद आप बेबी को अच्छे से सुखाने के बाद, बॉडी हेड हेयर प्रॉपरली सुखाने के बाद आपको बेबी को एसी में लाना है। पॉइंट 5 में मैं आपको बताऊंगी कि अगर गर्मी का सीजन चल रहा है और आपके घर में एसी है, तो आपको बेबी को एसी के कोल्ड टेम्परेचर से बाहर के हॉट टेम्परेचर में तुरंत अगर आप ले जाते हैं तभी भी बेबी को सर्दी या खांसी कफ एंड कोल्ड होने का बहुत ज्यादा चांस रहता है। तो यहाँ आपको बेबी के लिए बहुत ज्यादा प्रिकॉशन लेना पड़ सकता है। देन पॉइंट नंबर 6, ये देखिए ये एक कॉटन कैप है। ये जनरली जब एटलीस्ट बच्चे 6 महीने के होते हैं ना, तब तक ये आपको बेबी का हेड, इससे बेबी को इससे बेबी का हेड आपको प्रॉपरली कवर करना चाहिए। ऑलमोस्ट 24/7 आपको कवर करना चाहिए। थोड़ा टाइम के लिए, कुछ टाइम के लिए अगर आप बेबी का हेड कवर नहीं करते हैं टिल 6 मंथ्स, तो ठीक है, बट 99% आप ऐसे कॉटन कैप से बेबी का हेड कवर करेंगे तो उससे भी बेबी को कफ एंड कोल्ड होने से बहुत ज्यादा बचाव हो जाता है। पॉइंट नंबर 7, पॉइंट 7 में मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपके घर में किसी को सर्दी खांसी है तो बेबी को आपको उनके कांटेक्ट में नहीं लाना है, क्योंकि बेबी का इम्यून सिस्टम वीक होता है, इतना स्ट्रांग नहीं होता है। इस वजह से आपको ऐसे जो भी इन्फेक्टेड है या फिर जिनको भी थोड़ा सर्दी खांसी है उनसे आपको दूर रखना है।
पॉइंट 8 में अगर मदर्स जो है जो भी फीड देती हैं बेबीज को, तो उनको अगर कुछ भी ठंडा खाना है तो थोड़ा लिमिट में ही खाए, क्योंकि अगर मदर बहुत ज्यादा ठंडा खा लेती है तो मदर के थ्रू ही बेबी को हो सकता है। सो इन 8 चीजों का आपको बहुत अच्छी तरह से ध्यान रखना है। एटलीस्ट बच्चे 1 साल तक हो तब तक, या फिर एटलीस्ट जब तक बच्चे फीड ले रहे हैं तब तक आपको इन सारी चीजों का, इन 8 चीजों का बहुत अच्छे से ख्याल रखना है, ताकि बेबी को कफ एंड कोल्ड जैसी शिकायत ना हो। अब हम बात करेंगे सिम्टम्स के बारे में। वैसे मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से मैंने 4 सिम्टम्स फाइंड आउट किए हैं बेबी को कफ एंड कोल्ड है ये पता करने के। मैं आपके साथ वही शेयर करने जा रही हूँ। फर्स्ट सिम्टम बेबी ना काफी चिड़चिड़े हो जाते हैं। मीन्स रेगुलर जो थोड़ा बहुत बच्चे रोते हैं, उसके अकॉर्डिंगली बच्चे कंपैरेटिवली बहुत ज्यादा रोते हैं, बहुत चिड़चिड़ करते हैं, जस्ट फॉर नो रीजन बच्चे रोते हैं। तो आपको समझ जाना चाहिए कि बच्चों को कोई ना कोई इश्यू है। कफ एंड कोल्ड जैसा इश्यू जब रहता है बेबी को, तब बेबीज ये बहुत ज्यादा करते हैं, चिड़चिड़े हो जाते हैं। पॉइंट नंबर 2, जब आप बेबी को कैरी करते हैं, जब बेबी ऑलमोस्ट एक 6 मंथ्स तक होता है, तब हम बेबी को अच्छे से कैरी करते हैं। तब हम ना बेबी को फील कर सकते हैं कि बेबी को कफ एंड कोल्ड है। जब हम इस तरह कैरी करते हैं, ऊपर जब उठाते हैं, फिर इस तरह जब हम कैरी करते हैं बेबी को, तब हमारा हाथ जो रहता है, ये जो फिंगर्स रहते हैं, ये बेबी के बैक पे रहते हैं, तो तब हम फील कर सकते हैं कि बेबी को कफ हुआ है। रीजन नंबर 3, बच्चे दूध भी बहुत कम पीते हैं। अगर बच्चे सॉलिड्स पे आ गए हैं, तो बच्चे सॉलिड्स भी बहुत कम खाते हैं, फीडिंग भी कम लेते हैं और सॉलिड्स भी बहुत कम लेते हैं। मतलब ओवरऑल बच्चे का खाना पीना बहुत ज्यादा कम हो जाता है। फोर्थ, बच्चों को नींद भी बहुत कम आती है, क्योंकि कफ जो रहता है वो जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आपको कभी भी कफ होता है, तो आप अगर सीधा लेटते हैं तो आपको सर तक थोड़ा फील आता है कफ आने का, या फिर नाक तक थोड़ा फील आता है कफ आने का, थोड़ा बंद बंद होने का फील होता है। इसकी वजह से आप सो नहीं पाते हैं जनरली। सेम होता है बच्चों के साथ, बच्चे भी कफ एंड कोल्ड अगर होता है बच्चों को, तो बच्चे भी जल्दी सो नहीं पाते हैं। सो बच्चे जल्दी सोते भी नहीं है और बच्चे ज्यादा खाना भी नहीं खाते अगर उन्हें कफ एंड कोल्ड का इशू है तो। अगर आपको ऐसे सिम्टम्स, कफ एंड कोल्ड के सिम्टम्स अगर बच्चों में आपके 2-4 दिन से ज्यादा दिखाई देते हैं, तो आपको डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करना चाहिए, क्योंकि कफ एंड कोल्ड एक बच्चों के लिए, छोटे बच्चों के लिए थोड़ा सीवियर इशू है। अगर आपको ज्यादा दिनों तक ये कफ एंड कोल्ड का इशू दिख रहा है, 4 to 5 डेज से ज्यादा, 5 डेज मैक्स जो आपको रुकना चाहिए, उससे ज्यादा अगर है तो आपको डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करना चाहिए। बट अगर अर्ली स्टेज है बच्चों की कफ एंड कोल्ड की, अगर अर्ली स्टेज है, अपने अर्ली स्टेज पे बेबी का कफ एंड कोल्ड कैप्चर किया है, तो आप होम रेमेडीज से भी बेबी का कफ एंड कोल्ड ठीक कर सकते हैं। इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बनाऊंगी। अगर आप जानना चाहते हैं होम रेमेडीज फॉर कफ एंड कोल्ड, तो मुझे जरूर कमेंट करके बताइए। मैं इसके ऊपर मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से मैंने जो किया है उसका मैं वीडियो जरूर बनाऊंगी। तो गाइस, ये थी पूरी जानकारी कफ एंड कोल्ड के रीजंस और सिम्टम्स के बारे में। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू।